गाइस, अगर आप इंस्टाग्राम में नए नए ट्रेंडिंग रील्स को डालना पसंद करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप रील्स की एडिटिंग बताने वाली हूँ, जिससे आप आसानी से रील्स को एडिट कर पाएंगे। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे कि जब भी मैं वीडियो को अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे और आप उस वीडियो को देख पाएँ। सो हे गाइस, मैं हूं सोनाली और आपका स्वागत है हमारे चैनल टेक्नोलॉजी स्मार्ट सपोर्ट में। विदाउट फर्दर डिले लेट्स गेट स्टार्टेड। इस तरह से रील्स को एडिट करने के लिए सबसे पहले हमें 4 फोटो का एक कोलाज बनाना होगा। तो हम इसे इंस्टाग्राम से ही बनाएंगे। तो हम इंस्टाग्राम को ओपन कर लेते हैं और फिर अपने स्टोरी वाले सेक्शन में आ जाएंगे और यहाँ पर ये जो लेआउट है इसे चूज कर लेंगे और फिर अपने फोटो को चूज करेंगे। इसी तरह से अपने 4 फोटो को चूज कर लेंगे। चूज करने के बाद आप इसे इस तरह से जूम करके इसे फिट कर लें। उसके बाद हम राइट के आइकन पर क्लिक कर लेते हैं और अब हम इस 3 डॉट पर क्लिक करेंगे और फिर सेव पर क्लिक करेंगे और इस फोटो को यहाँ से सेव कर लेंगे। अब हम इस वीडियो को इंस्टाग्राम के टेम्पलेट से बनाएंगे। तो आपको इस रील्स का लिंक मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा और मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर आप टेलीग्राम पर टेक्नोलॉजी स्मार्ट सपोर्ट सर्च भी करेंगे तो मेरा चैनल आ जाएगा। उसके बाद उसे ओपन करके ज्वाइन कर लें और फिर 3 डॉट पर क्लिक करेंगे और अब सर्च पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर क्लिक टेम्पलेट सर्च कर लेंगे तो ये लिंक आ जाएगा। अब हम इसे ओपन कर लेंगे तो ये रील्स ओपन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर हमें यूज़ टेम्पलेट का एक ऑप्शन मिल जा रहा है, तो हम यूज़ टेम्पलेट पर क्लिक कर लेंगे। अब ऐड मीडिया पर क्लिक करेंगे और फिर यहाँ पर हमने जो फोटो का कोलाज बनाया है उसे पहले चूज करेंगे और अपने 4 फोटो को चूज करेंगे और अब नेक्स्ट कर लेते हैं। और अब ये वीडियो हमारा रेडी हो गया है, तो अब हम इसे शेयर कर लेते हैं। जब आप इस रील्स को इंस्टाग्राम पर अपलोड करिएगा तो मुझे टैग करना ना भूलिएगा। मेरे अकाउंट का यूज़र नेम आपको स्क्रीन पर शो हो रहा है और अब हम दिखा देते हैं कि हमारा वीडियो कैसा बना है।